हेलो फ्रेंड्स, मैं अपने चैनल रीटा के क्रिएशंस पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको केबल ऑर्गेनाइज़र बनाना बताऊंगी क्रोशे पे। इसको हम देखिए बेबी वूल में बना रहे हैं और 3.25 mm के क्रोशे से इसको बुनाई करेंगे। तो हमने देखिए पहले ऐसे एक लूप बना लेंगे। अब हम 25 चेन्स बनाएंगे। देखिए हमने ये 25 चेन्स बना ली हैं। अब हम 1 2 3 ये 3 चेन छोड़ के चौथी वाली में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम हर चेन में देखिए ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम देखिए हमने अब 3 चेन्स बनाएंगे और इसको पलट लेंगे। अब हम देखिए पहली वाली चेन को छोड़ के अगली वाली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम देखिए ऐसे ही हर चेन में अब देखिए डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम देखिए 14 चेन्स बनाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 और 14, ये 14 चेन्स बना लिए। अब हम देखिए यहाँ पर इस जगह पे हमने ऐसे स्लिप स्टिच करके इसको बंद कर देंगे और एक चेन बनाएंगे। अब यहाँ से इस धागे को हम काट देते हैं। अब हम सुई की मदद से इन धागों को अंदर की तरफ कर देते हैं। हम हार्ट बनाएंगे, वो कैसे बनाना है, हमने ऐसे एक पहले लूप बना लेंगे। अब हम 5 चेन्स बनाएंगे। 1 2 3 4 और 5। अब हम पहली वाली चेन में स्लिप स्टिच करके इसको बंद कर देंगे। अब हम 4 चेन्स बनाएंगे। अब हम देखिए ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। एक, अब ये हमारा एक हो गया। ऐसे करके हमने ये टोटल 4 बनाने हैं। अब ये हमारा दूसरा, 2,
फिर से वहीं से 3 ट्रिपल क्रोशिया हो गए, फिर से वहीं से ये हमारे 4 ट्रिपल क्रोशियाज हो गए। अब हम देखिए 4 डबल क्रोशियाज बनाएंगे। 1 2 3 और 4। अब हम एक चेन बनाएंगे, फिर 4 डबल क्रोशिया बनाएंगे। 1 2 3 और 4। अब हम देखिए 4 ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। 1 2 3 और 4। अब हम देखिए 4 चेन्स बनाएंगे और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच करके इसको बंद कर देंगे। अब हम एक चेन बनाकर यहाँ से इस धागे को काट देते हैं। ये हमारा खूबसूरत सा हार्ट बन गया। अब इसको हम इसके ऊपर अटैच करेंगे। इस धागे को अब हम काट देते हैं, ये वाले को। हमने यही वाला धागा सुई में डालेंगे। अब हम यहाँ पर इस हार्ट को लगा देंगे। ये देखिए, ये हमारा खूबसूरत सा केबल ऑर्गेनाइज़र बन गया। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे हमने इसको यूज़ करना है। ये देखिए, ये हमारा खूबसूरत सा केबल ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो गया। आप इसको जितने मर्जी ऐसे अलग अलग रंगों में बना सकते हैं। अगर आपको पसंद आए प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।